हेलो मिस्टर रणवीर जी, आप कहाँ पर हैं? किसी ने आपको दिल से याद किया है रणवीर जी। कृपया अपना कीमती टाइम निकालकर आप उनसे बात कर लीजिए। मिस्टर रणवीर जी, किसी को अर्जेंट बात करना है आपसे। अपना कीमती टाइम निकालकर आप उनसे बात कर लीजिए। मिस्टर रणवीर जी, प्लीज पिक अप द कॉल, पिक अप द कॉल।